असलकुम आज हम मछली मसाला लगाने का तरीका बताएंगे कि किस तरह से मछली को मसाला लगाया जाता है और इसमें से बदबू भी नहीं आती मछली की सबसे पहले लहसुन छील लेंगे इसमें एक कटी लहसुन डालेंगे मैंने पाँच किलो मछली ली है अदरक लेंगे मैंने पाँच किलो डमरा मछली ली है जो कि बहुत मज़े की होती है आप किसी भी और किस्म की मछली ले सकते हैं इसे मैंने दुकानदार से ही नमक और अजवाइन लगवा ली थी अब हम इसे पानी में डिप कर देंगे के इसको एक छन्नी में रखते जाएंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी सारा नीचे बाउल में आ जाए और मछली खुश्क हो जाए इसी तरह एक एक पीस को मैं अच्छे तरीके से धोलूंगी मछली को अच्छे तरीके से धो लेंगे और इस के मछली के पीसेस पर जो ब्लैक पार्ट लगा हुआ होता है फिश का उसे अच्छे तरीके से रिमूव कर देंगे मछली को मैंने धो लिया है और इसे 15 से 20 मिनट के लिए खुश्क होने के लिए रख दूंगी मछली खुश्क हो गई है अब हम इसे मसाला लगाएंगे मछली को मसाला लगाने के लिए हमें कौन कौन से अज्जात दरकार होंगे लहसन अदरक का पेस्ट बना लेंगे लहसन अदरक की पेस्ट में एक चम्मच नमक शामिल करेंगे और इसे कोट लेंगे ताकि इसका बिल्कुल एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो जाए लहसुन अदरक एक पेस्ट की फॉर्म में आ गया है अब इसमें दो चम्मच सफेद जीरा शामिल करेंगे दो चम्मच अजवाइन पीसी हुई शामिल करेंगे और इसको पीस लेंगे ताकि लहसुन अदरक का पेस्ट और अजवाइन और फेद जीराजा हो जाए मेरे पास पिसी हुई अजवाइन थी मैंने वो शामिल की है आप साबुत अजवाइन भी शामिल कर सकते हैं यह अब एक पेस्ट की शक्ल में आ गया है अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे अब इसमें सुरख मिर्च फी किलो के हिसाब से मैंने पाँच किलो मछली ली थी तो पाँच चम्मच सुरख मिर्च शामिल करूँगी ढ़ाई चम्मच इसमें हम हल्दी शामिल करेंगे एक चम्मच मैंने पहले शामिल कर लिया था अब मैं बाकी का अढ़ाई चम्मच नमक अब शामिल करूंगी आप पे जरूरत कम या ज्यादा भी कर सकते हैं मछली को पहले भी नमक लगा हुआ था इसलिए अब हम नमक कम ही शामिल करेंगे अब हमने मछली मसाला दो चम्मच शामिल किए हैं आप ये ऑप्शनल है आप शामिल करना चाहें तो कर सकते हैं अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं धनिया मैंने दो चम्मच लिया है इसको पीस लेंगे इस तरह फ्रेश कूटे हुए धनिया से बहुत ज़बरदस्त खुशबू आती है और खाने में भी बहुत मज़े का लगता है धनिया तकरीबन बारीक पीस चुका है अब इसे निकाल लेंगे पंद्रह से बीस मैंने लीमू लिए हैं उनको काट लेंगे और उनका रस निकाल लेंगे मेरे पास चाइना लीम है वो जो के इनका छिलका बारीक होता है इसलिए आसानी से इसका रस हाथ से भी निकाला जा सकता है ये मैं तमाम लीमू का रस निकाल लूंगी अब हम लीमू के रस को छान लेंगे ताकि इसमें जो बीज हैं और जो लीम के पल्प्स हैं उनको अच्छे तरीके से छान के निकाल लेंगे रस मसाले में शामिल कर देंगे थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे ताकि इसका एक थिक सा पेस्ट बन जाए ये थिक सा पेस्ट बन चुका है क्वांटिटी आप देख सकते हैं कितनी थिक है अब हम मसाले को मछली पे लगाते जाएंगे और इसको साइड पे एक बाउल में रखते जाएंगे मसाले लगाने के बाद आप मछली को फ्रीज करके भी रख सकते हैं यह मैंने मछली डाल के इसको अच्छे तरीके से तमाम टुकड़ों पर मसाला लगा लिया है वन बाय वन मैं इसे तरतीब से रखती जाऊंगी ताकि फ्रीज करने के बाद ये आसानी से खोल सके और मछली टूटे ना आप इसे एक से दो माह तक फ्रीज कर सकते हैं जब मेहमान आए तो उनको आप फ्राई करके सर्व कर सकते हैं सर्दी का मौसम आ रहा है और बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाते हैं और मछली तकरीबन हर घर में ही बनाई जाती है मैंने सादा तरीके से बनाई है इसमें बहुत ज़्यादा मसाला जात शामिल नहीं किए और इससे मछली का ओरिजिनल टेस्ट आता है जो कि बहुत मज़े का लगता है आप भी इस तरीके से ट्राई करें बहुत मजा आएगा मछली को मसाला लग चुका है अब हम इसे फ्राई करेंगे मसाला लगने के एक घंटे के बाद हम इसे फ्राई करेंगे जितनी देर हम इसे मैरिनेट करके ज्यादा रखेंगे उतना रिच टेस्ट आएगा मछली फ्राई हो रही है मछली फ्राई करते हुए एक टिप ये है कि आप इसके स्किन वाला साइड हमेशा ऊपर रखें आपकी मछली कभी भी नहीं टूटेगी मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल शामिल किया है आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं मछली ऑयल में डालते हुए आपने उसको स्किन वाली साइड ऊपर रखनी है और उसको थोड़ी देर के लिए पकने देना है फिर आपने इसकी साइड चेंज करनी है इस तरह आपकी मछली कभी भी नहीं टूटेगी और बहुत ही जबरदस्त लुकाएगी डिलीशियस मछली तैयार है